एवरीवन वेलकम बैक टू सरकारी नौकरी वाले बाबा। आई एम धनंजय। DSSB की पोस्ट कोड 44/21 का रिटर्न का रिजल्ट आप सभी का आ चुका है। ऐसे में जितने भी कैंडिडेट जो फाइनली पास हुए हैं आप सभी को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन। लेकिन अभी जो आपका फाइनल बैटल बचा हुआ है वो है टाइपिंग टेस्ट का। टाइपिंग टेस्ट को आप हल्के में मत लो, क्योंकि बहुत से ऐसे स्टूडेंट होते हैं, इवन SSC CGL में बहुत से ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो टीए के लिए क्वालिफाई होते हैं लेकिन टाइपिंग नहीं निकाल पाते। तो आप खुद सोचो, जबकि SSC CGL में टाइपिंग आसान होती है लेकिन यहाँ पर आपकी टाइपिंग उतनी आसान नहीं होने वाली है। तो आपको जो 3 डाउट आपके मन में आ रहे होंगे वो कौन कौन से, वो अभी मैं फटाफट से बता देता हूँ। उसके पहले अगर आप चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। टेलीग्राम ग्रुप सरकारी नौकरी वाले बाबा, आगे आने वाली अपडेट्स के लिए जरूर ज्वाइन करो। अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप हमारे इंस्टाग्राम सरकारी नौकरी वाले बाबा पे जाके सारे सवाल पूछ सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले 3 डाउट्स के बारे में बात करते हैं। पहला कि अगर आपके जो मार्क्स है वो क्या फाइनल रिजल्ट के लिए सफिशिएंट है या नहीं है। अगर आप टाइपिंग निकाल लेते हो तो सिलेक्ट हो गया, नहीं हो गए। दूसरा कि अभी टाइपिंग टेस्ट जो है वो आपका कितने महीनों में होगा, ठीक है, कब टाइपिंग टेस्ट की डेट आएगी। तीसरा आपका ये कि क्या मैं अगर अभी से स्टार्ट करता हूं तो क्या मैं टाइपिंग कर पाऊंगा, और टाइपिंग के लिए जो जब मैं वहां बैठूं तो कितनी स्पीड होनी चाहिए टाइपिंग निकालने के लिए। 3 जो सवाल है वो मैं आपको आज यहाँ पे क्लियर कर दूंगा। सबसे पहला जो आपका सवाल था कि भाई जो टाइपिंग टेस्ट के लिए आपके जो मार्क्स है वो क्या सफिशिएंट है, तो इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। तो आप सभी स्टूडेंट वो वीडियो ध्यान से देखें। बाकी एक सर्वे भी मैं कराऊंगा जो सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। दूसरा, जो आप सभी टाइपिंग टेस्ट कब होगा, तो मिनिमम आपके 3 से 4 महीने लगेंगे ही लगेंगे। जूनियर क्लर्क में भी मैंने आपको बताया था। तो आप 3 से 4 महीने आराम से आप टाइपिंग करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। 3-4 महीने बाद ही आपकी टाइपिंग टेस्ट की डेट जो है वो आप सभी की आएगी। अब नेक्स्ट जो आपका सवाल है कि वे कितनी स्पीड होनी चाहिए, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आपकी जो भी टाइपिंग स्पीड अभी एग्जाम में आपकी मांगी गई है उससे +10 आपकी टाइपिंग स्पीड अभी आपकी होनी चाहिए अगर आप टाइपिंग को निकालना चाहते हो। साथ ही अगर आपकी +10 टाइपिंग स्पीड उससे ऊपर भी है तो वहां पर आपको किस तरीके से प्रेशर हैंडल करना है वो भी आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो मैं टाइपिंग टेस्ट के लिए भी अलग से वीडियो बना दूंगा कि किस किस तरीके से आपको स्ट्रेटजी रखनी है। अगर आप अभी से टाइपिंग स्टार्ट कर रहे हो तो आपको डेली कितने घंटे देने हैं, क्या करना है, उसके ऊपर मैं पूरा टाइप करते हुए, पूरा समझाते हुए अलग से वीडियो बनाऊंगा। जरूर देखिएगा आप वीडियो को, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। क्योंकि इलाहाबाद हाईकोर्ट की जब टाइपिंग थी जूनियर असिस्टेंट की, इंग्लिश और हिंदी वहाँ दोनों की थी, तो मैंने दोनों टाइपिंग दी थी और दोनों टाइपिंग में मैं पास हुआ था और उसमें मार्क्स था, ठीक है, मतलब 50 मार्क्स का था। वो दोनों में मेरे मार्क्स जो थे वो आपके लगभग एक में 25 थे, एक में मेरे 24 थे, 49 मार्क्स मेरे आए थे, ठीक है। तो वो किस तरीके से आए थे, क्योंकि जब मैं वहाँ पे टाइपिंग कर रहा था, मैं आपको हकीकत बताता हूँ, मेरे हाथ कब कपा रहे। जब मैं वहाँ टाइपिंग करने, घर में तो मैं आराम से कर लेता, जब मैं वहाँ टाइपिंग करने बैठा ना तो मैं स्क्रीन नीचे कागज रखा था और मैं बिल्कुल देख रहा था एकदम से, बिल्कुल है। और जैसे ही कर बिल्कुल टाइपिंग की, बिल्कुल लोगों की आवाज आ रही है, मैं टाइप करूँ, मेरे हाथ से कर रहा है, मैं गलत कर जा रहा हूँ। फिर जब मैं देख रहा हूँ तो वो सही नहीं हो पा रहा है, बहुत ज्यादा पैर ऐसे कपकपा उस टाइम रहे होते हैं, मतलब समझ में नहीं आ रहा होता है, लिटरली ये प्रेशर होता है। और जब आप देने जाओगे ना तब ये सारी चीजें आप सभी को पता चलेंगी। साथ ही मैं बता रहा हूँ आपको कि जब जितनी मेरी टाइपिंग मांगी गई थी, जूनियर इंग्लिश में 30 की थी, इंग्लिश में 25 की मांगी गई थी, ठीक, ऐसे ही था, जहाँ तक ऐसे ही था। तो आप समझो मेरी टाइपिंग तो उससे 20 भी ऊपर, इंग्लिश में मेरी जो स्पीड थी वो 50 के आसपास थी, हिंदी में 45 थी। तब जाके मुझे वहाँ पे डर लग रहा था और मैं कुछ वर्ड भी गलत कर दिया था, लेकिन फिर सही मैंने कर दिया। आप सोचो इस बात को। तो टाइपिंग बहुत ज़्यादा जरूरी है। ध्यान से जो भी वीडियो रहेंगे 44/21 पोस्ट कोड के आप जरूर देखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे आप सभी के लिए। अगर आप देखोगे तो आप उनसे बहुत कुछ सीखोगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन में ऑन कर लो सारी अपडेट्स। इसके बाद जो E-Digits लिंक भी आपका ओपन होगा उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा सारी डिटेल्स, ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो।